विनोद बने अंकल से, क्या आंटी ने घर आज कबूतर पाल रखे हैं जो रात को दाना डालते हैं? अंकल, नहीं विनोद बेटा, हमने तो कोई कबूतर नहीं पाल रखे हैं। विनोद, तो अंकल पिछले 5 दिन से मैं देख रहा हूँ कि 11-12 बजे आपके घर में आवाज़ें कैसी आती हैं? अंकल, बेटा कैसी आवाज़ें? विनोद, आह आह आह। राजू, पप्पू और राजू की पत्नी एक सैंडल लेने के लिए दुकान पर गए। राजू और पप्पू बाहर ही खड़े हो गए और राजू की पत्नी दुकान के अंदर चली गई। दुकान मालिक, आइए बहन जी, अंदर आकर आपका चूज कर ले। पप्पू, साले बहन के, तू बाहर आ और हम दोनों का आकर चूस ले। ट्रेन में आमने सामने 2 महिलाएं बैठी थी, तो टीटी आया और दोनों से पूछा अपना टिकट दिखाओ। लेडीज के पास टिकट नहीं था, तो टीटी लेडीज को ट्रेन में ले जाके और 15 मिनट तक उसके साथ वो किया। लेडीज जब बाहर आई और दूसरी लेडीज से बोली, बहन जी, अगर आज मेरे पास ये ना होती तो मेरी आज इज्जत ही चली जाती। बस स्टॉप पर एक लड़की बैठी थी, तभी पप्पू अपने बच्चे के साथ बस के लिए उसी बस पर स्टॉप पर आया और उसी लड़की के पास बैठ गया। पप्पू का बच्चा बार बार उस लड़की की टी शर्ट पर देख रहा था, क्योंकि लड़की की टी शर्ट पर एक सुंदर सी कार बनी हुई थी। तो उस लड़की उस बच्चे से बोली, हंसते हुए बोली, क्या आपको कार चलानी है? बच्चा, मैं कार से कहाँ चला पाऊँगा, अगर आपकी इजाज़त हो तो हॉर्न दबा के काम चला लूँ क्या? लड़की, हे भगवान, लड़कों का वो थोड़ा खूबसूरत बनाओ भगवान, इतना गंदा बनाने पर भी चूस लेती हो, अच्छा बनाने पर तो खा ही जाओगी। एक अनपढ़ लड़की की सुहाग रात के अगले दिन उसकी पढ़ी लिखी बहन उसके छेड़ने के लिए फ़ोन करती है। बहन और दीदी, कैसी रही आपकी सुहाग रात? मज़ा आया कि नहीं? दीदी, हाँ बहुत मज़ा आया। बहन, और जीजा जी का नेचर कैसा है? दीदी शर्माते हुए, बहुत मोटा है। नई दुल्हन को दूल्हे ने सुहागरात पर मुंह दिखाई में 25,000 रुपये दिए। दुल्हन इतने सारे पैसे देखकर घबरा कर बोली, सुनो जी, पूरा खानदान ठोकोगे क्या? पति रोमांटिक मूड में पत्नी से, रात का प्रोग्राम क्या है? पत्नी, जब मुन्ना सो जाएगा फिर करेंगे। रात काफ़ी बीत जाने के बाद जब भी मुन्ना ना सोया तो पति बोला, मुन्ना अभी तक सोया नहीं? पत्नी, जिसकी माँ पिलने वाली हो उसे नींद कहाँ आती? बार बंदर और जिराफ में डील होती है, मेरी बीवी तेरी और तेरी बीवी मेरी। कुछ दिन बाद जिराफ बंदर को मिलने आता है और देखता है कि बंदर नीचे गिरा पड़ा है, मुंह से झाग निकल रहा है। टीचर, आज सबको माई बेस्ट फ्रेंड पर 10 लाइन लिखनी है। थोड़ी देर बाद एक स्टूडेंट ने उठकर पूछा कि मैडम, भोसड़ी के को इंग्लिश में क्या कहते हैं? एक बार बहू सास की टांगें दबा रही थी। सास का घाघरा ऊंचा हो गया। बहू बोली, प्रणाम। सास बोली, किसको? बहू बोली, ससुर की रणभूमि और पति की जन्मभूमि को।